बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला आप सबको ईमान की बेहतरीन हालत में रखे। और आज हम एक दफ़ा फिर एक अच्छी और मज़ेदार रेसिपी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जो रेसिपी हम बनाने जा रहे हैं उसमें जाएगा हाफ़ kg चिकन, 2 टेबलस्पून जो है वो जिंजर गार्लिक पेस्ट, और जो थोड़ा सा जिंजर है 2 इंच का टुकड़ा था जो हमने काट के रखा है। उसके बाद जो है वो 2 से 3 अदद हरी मिर्च, 2 अदद टमाटर चॉप करके और 2 अदद प्याज जो है वो चॉप करके रखे हैं। और उसके बाद 2 टेबलस्पून जो है वो सोया सॉस और 2 टेबलस्पून जो है वो लेमन जूस। अब इसमें ऐड होगा 1 टेबलस्पून जो है वो नमक, हाफ़ टी स्पून हल्दी, 1 टीस्पून जो है वो कुटी हुई मिर्च और 1 टीस्पून जो है वो लाल मिर्च, और 1 टेबलस्पून इसमें धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून इसमें ज़ीरा पाउडर जाएगा। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और इसको थोड़ा सा हम ब्राउन कर लेंगे। लहसुन अदरक हमारा हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और इसको भी थोड़ा सा हम गोल्डन ब्राउन कर देंगे। प्याज जो है वो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह हो चुका है। अब हम इसमें चिकन ऐड करेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसको थोड़ा सा जो है फ्राई करेंगे और सब चीज़ों के साथ इसका कलर जो है वो थोड़ा चेंज हो जाए। जी, तो अल्हम्दुलिल्लाह से चिकन जो है वो हमारा हो चुका है अच्छी तरह से फ्राई। तो अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसको अच्छी तरह से जो है 5 मिनट तक इसको भूनेंगे ताकि जो है टमाटर जो है वो हमारे गल जाए। उसके बाद हम इसमें मसाला ऐड करेंगे इंशाल्लाह। 5 मिनट हो चुके हैं इसको, तो अब हम इसमें जो है वो सारे मसाले जो है वो ऐड करेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको अच्छे से मिक्स करके तो इसमें अब थोड़ा सा जो है वो हाफ़ कप जो है वो पानी ऐड करेंगे, और अब इसको कवर करके 5 से 6 मिनट तक इसको हल्की आंच पर पकने देंगे। बिल्कुल तकरीबन रेडी है। अब यहाँ पे इस स्टेज पे आके हम इसमें लेमन जूस ऐड करेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और जो है वो सोया सॉस जो है वो ऐड करेंगे। अब इसको हम 2 से 3 मिनट तक अच्छे से मिक्स करके तो फिर डिश आउट करके आपको दिखाते हैं इंशाल्लाह। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह इसकी लुक देखें कितनी अच्छी आ रही है। और अब इसको नान और पुदीने का जो रायता है उसके साथ सर्व करें तो ये नहायत ही इसका टेस्ट जो है वो अच्छा आएगा। तो ये जो रायता है इसकी भी रेसिपी हम इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है वो आपको देंगे। अब इसके साथ हम इजाज़त चाहते हैं, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।